हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? मैं गायत्री शर्मा आज आपको ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगी जिसके बारे में शायद आप भी नहीं जानते होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 1, फ़ोन करते वक्त सुनाई देने वाली कोरोना की जो कॉलर ट्यून होती है उसमें जिस लड़की की आवाज़ आती है उसका नाम है जैस्मिन भल्ला। फैक्ट नंबर 2, केले का वैज्ञानिक नाम मूसा सेप्टिनन है जिसका अर्थ होता है बुद्धिमान व्यक्ति का फल। फैक्ट नंबर 3, गाली देने के बाद मन को जो संतुष्टि मिलती है उसको बोलते हैं लोलोचेजिया। यदि गाइड मेरे ये फैक्ट आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ गाइड मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। थैंक यू सो मच।